हेलो फ्रेंड्स, नाउ यू आर वाचिंग माय चैनल आनंदम सर्जिकल। आजकल लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उन्हें कोविड है या वायरस। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको सिम्टम ऑफ कोविड एंड H3N2 वायरस की जानकारी दे रही हूँ। गले में दर्द होना को इन्फ्लुएंजा और कोविड में कभी कभी ऐसा होता है। जुकाम ड्राई कफ होता है आपको, कोविड में भी इन्फ्लुएंजा में भी। फीवर दोनों में ही कॉमन है। शरीर में दर्द हो जाना कोविड में कभी कभी एंड इन्फ्लुएंजा में कॉमन नहीं है। सांस में दिक्कत होना कोविड में हो जाता है, इन्फ्लुएंजा में कभी ऐसा नहीं होता। छींक आ जाना कोविड में रेयरली है, इन्फ्लुएंजा में कभी कभी। सीने में दर्द होना कोविड में रेयर है, इन्फ्लुएंजा में भी। नाक का बहना कोविड में रेयर है, इन्फ्लुएंजा में कभी कभी। वॉमिट हो जाना कोविड में समटाइम्स है, इन्फ्लुएंजा में होता रहता है बच्चों में। सिर में दर्द होना कोविड में कभी कभी है, इन्फ्लुएंजा में कॉमन है। लाइक, शेयर and subscribe our channel on YouTube. Follow us on Instagram. Follow us on YouTube. Follow us on Instagram and Facebook. Thank you.